हेलो दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे HP का प्रिंटर है। HP LaserJet Pro MFP M227 FDN। इसके अंदर में प्रॉब्लम आ रही है, पेपर नहीं उठाता। उसके लिए क्या होता है प्रॉब्लम दिखाते हैं आपको। ये हमने प्रिंट टेस्ट दे दिया और ये नीचे ये पेपर नहीं उठा, सिर्फ साउंड इस तरीके की। और ये आती है प्रॉब्लम कार्ट्रिज जैम इन ट्रे 1 का क्लियर पेपर जैम, ये प्रॉब्लम आती है। इसके लिए फिर दोबारा अगेन हम करेंगे, तब भी नहीं हो पाती। फिर देखिए नीचे से नहीं हो रहा, ये देखिए नहीं उठाता पेपर, नहीं उठा रहा। ये चीज़ जो है, इसके लिए हम आपको दिखाते हैं कैसे क्या करना है। ये देखिए साउंड भी ऐसे आगे, साउंड भी नहीं आती है। ये देखिए नहीं उठाता पेपर। तो गाइस आपने देखा, अपना प्रिंटर खोल लिया है दोनों साइड से। तो प्रॉब्लम आती है एक्चुअली यहाँ से, इस वाली घेर से आती है। इसको कैसे ठीक करना, और एक ही अलाइनमेंट होती है यहाँ पर। कार्ट्रिज रिमूव करें और 2 मिनट निकालने के बाद में एक रॉड होती है यहाँ पे नीचे। अभी आपको दिखाते हैं दोस्तों। हमारा ये प्रिंटर ओपन हो चुका है, खोल लिया हमने। जिसके अंदर में प्रॉब्लम है वो आपको दिखाते हैं। रॉड कौन सी रॉड होती है, ये जो रॉड है ये वाली, ये वाली जो रॉड है, ये हो जाती है अलाइनमेंट टेढ़ी इसकी हो जाती है। देखिए दोनों साइड से अनबैलेंस हो रही है, तिरछी हो रही है। अब इसके लिए हम इनिशलाइज करके देखते हैं इसको, जो प्रॉब्लम है वो देखते हैं। ये देखिए अब ये हमारा प्रिंटर पूरा रोटेट होने लगा। ये रॉड भी, ये साउंड की जो प्रॉब्लम है उसको भी हम ठीक करते हैं। ये देखिए तो कुछ नहीं है, ये रॉड को यहाँ से, इसको देखिए यहाँ से ये है ना, सीधा करना होता है बस। इसकी जो अलाइनमेंट है सीधी होनी चाहिए, बाकी आपके प्रिंटर भी सॉर्ट आउट है। अब हम प्रिंट निकाल के देखते हैं इसको, कार्ट्रिज हम लगा देते हैं। ये देखिए प्रिंटर हमारा इनिशलाइज होने लगा। साउंड की भी प्रॉब्लम थी, वो भी ख़त्म हो गई है। देखिए पेपर हमारा उठा लिया इसने, प्रिंट आउट। टेस्ट पेज आ चुका हमारा। टेस्ट पेज इसका ऐसे ही आता है, ये वर्टिकल लाइन है इस तरीके का आता है। ठीक है, तो साउंड भी हमारा ख़त्म हो गया। एरर 59C वो भी ख़त्म हो गया। ये सारे एरर इस वाली रॉड से ही आते हैं। पेपर पिकअप की प्रॉब्लम जो आ रही थी वो भी इसी से आती है। और बाकी यहाँ से गियर के अलाइनमेंट बाद में छेड़ते हैं, ये वाला गियर। जब ये रॉड टेढ़ी होगी तो यहाँ से ऑटोमेटिकली साउंड आने लगेगी, क्लच होती है यहाँ पे इसकी। तो गाइस अब इसको हम पैक करते हैं। तो गाइस प्रिंटर हमारा रेडी हो चुका है मेरा। जिसकी प्रॉब्लम आ रही थी 59C एरर और पेपर नॉट पिकअप की, और साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी। इसके लिए हमने आपको ये रॉड बताई थी जो अब पैक कर दिया प्रिंटर। अब हम इसमें ड्रम यूनिट लगाते हैं, इंस्टॉल ड्रम यूनिट, देन इंस्टॉल कार्ट्रिज। और उसके अंदर अभी हम इनिशलाइज होने लगा। बाकी आप साउंड देख लीजिए, साउंड बिल्कुल लेस है, ख़त्म है साउंड बिल्कुल इसका। और तो गैस पेपर हम ले आए हैं, लोड पेपर कह रहा है, और पेपर हम लगा देते हैं इसमें। पेपर नहीं उठा रहा था ये, इसमें ये प्रॉब्लम थी। प्रिंट दे दिया हमने इसमें, पेपर उठा लिया और ये आ गया प्रिंट आउट हमारा। और देखिए कोई साउंड नहीं, प्रिंट आउट हमारा क्लियर है। और देख लीजिए सर, बिल्कुल प्रिंटर रेडी।
दोबारा से हम निकाल के आपको दिखा देते हैं। ये आ गया, कोई साउंड नहीं, ना कोई एरर, बिल्कुल बढ़िया प्रिंट आ रहा है। ये देखिए, थैंक यू।